ये बात तो है भाई, होली का जो असली मजा है वो आता ही साली के साथ है। ऐसे गालों से कलर लगाएगी। सौ की एक बात, होली का मजा साली के साथ है, बीवी के साथ नहीं। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। दोस्तों आज होली से रिलेटेड एक प्रैंक करते हैं रंजना पर, कि होली का मजा साली के साथ बीवी के साथ नहीं। मरना तेरे को डर नहीं लगता? मौत को छू के टक से वापस आ सकता हूं। दोस्तों ये तो आप भी जानते हो, ये तो सभी जानते हैं कि होली का मजा आता ही साली के साथ है। तो देखते हैं रिएक्शन रंजना के क्या होते हैं, आपको मिलेगी इस प्रैंक में चटपटी चटपटी बातें। तो प्रैंक को फुल वॉच करना, ठीक है। वीडियो पसंद आए लाइक करना, चैनल पर नए हो सब्सक्राइब कर लेना, कमेंट करना और शेयर भी कर देना। कमेंट अच्छे अच्छे किया करो यार, भैया हूँ तुम्हारा यार, अपना दोस्त मान दो, समझ जाओ बस, ठीक है। चलो मिलते हैं वीडियो के एंड में। A few inches later. पागल, देखो तुमको सुना के गया वो, मुझे तो सुना दिया था उसने। नेक्स्ट चैप्टर का सुनाया कि नहीं सुनाया? भाग्य खेलने सुना दिया, आएगा तो फिर से भगा दीजिएगा। कपड़े दे दे भैया, कोई दुख नहीं है तो फिर बाद में कहोगे मेरी ये टी शर्ट रह गई। बैठ यार, यार तुम यार दिमाग खराब करती रहती हो, कुछ बोलना मत उल्टा सीधा, ठीक है? मैं दोस्त को फोन कर रहा हूँ। आज वो फुल एनर्जी में हूँ तो क्या नाचो मैं? फुल एनर्जी तुम तो रहती हो, फुल एनर्जी में बस वो पौगा जो चढ़ा लेती है। पौगा चढ़ा दी मैं? ए पौगा चढ़ा के आई, ये दुआ है मेरी रब से। हेलो, हाँ भाई, गुड मॉर्निंग, और क्या हाल चाल है? अरे मैंने इसलिए फोन किया था, वो थोड़ा ना मुझे काम है तो उससे, तो मैं ये कह रहा था कि कल तेरे घर पे आ जाऊं मैं। क्यों, होली की छुट्टियां नहीं मिल रही? कल से नहीं है होली की छुट्टियां? फिर दो दिन की है बस? अच्छा, काम था इस वजह से आ रहा था मैं, तुझे काम वही बताऊंगा मैं तेरे को। हाँ ना, पारिवारिक माहौल है ना। हाँ नहीं ऐसा है यार, मेरे को काम है, काम की वजह से मिलना है, और होली पे नहीं यार, होली पे मिलना नहीं हो पाएगा। नहीं इस बार की होली दोस्तों के साथ नहीं, इस बार की होली घर पे है। हाँ तो इस बार की होली भाई अपने घर पे बनाऊंगा मैं तो। नहीं यार बीवी के साथ नहीं यार। यार होली हर साल बीवी के साथ मनाओ यार, कोई वो बोर हो जाते। वो मेरी ना साली आ रही है इस बार, आ रही है ना? हाँ हाँ, वो इस बार आ रही है साली दो तीन दिन के लिए। वो कह रही थी जीजू जी मैं आपके साथ बड़ी अच्छे तरीके से होली खेलूंगी। वो बड़ी अच्छे तरीके से होली खेलते हैं। अरे यार देख, बीवी के संग होली खेलो, सुबह सुबह कलर लगाओ, वो कहती है फिर हाँ कलर लगा दिया, मैं धोने जा रही हूँ, फिर किचन में घुस जाते हैं, फिर पूरा दिन बिजी, फिर जब फ्री होती है तब तक हम ना धो लेते हैं, लगा लिए तो लगा लिया, बीच में होली खेल ली तो खेल ली, नहीं खेली तो नहीं खेली। कौन सी मतलब बीवी का कहना हो रहा था मैं तो यही हूँ, कभी भी खेल लो होली तो। अरे बाप रे, ये तो धोती खोल रहा है। चार दिन की होती है, हफ्ते भर की होती है। अबे घंटा यार, बात ये ना क्या यार, हर साल तो एक, हर साल एक ही बीवी को कलर लगाओ। नहीं तो हर साल नहीं नहीं लेके आए। मैं तुमसे कहा था ना मुंह बंद कर रहा, मेरे दोस्त ने सुन ली। नहीं हर साल नई नई बीवी चाहिए होली खेलने के लिए। चल भाई तुझसे बाद में बात करता हूँ। हाँ तू समझदार तो है यार, कोई नई बात तो है नहीं, ये बीवियाँ ऐसे ही होती है। बीवी ऐसी होती है। और तुम्हारे दोस्त कैसे हैं, किस तरह की बातें कर रहे हैं? दोस्त कहाँ बात कर रहे हैं, मैं बात कर रहा हूँ ना, मैं बता रहा हूँ, मैं उनसे कह रही हूँ कि अपने दोस्त को देख लो किस तरह की बातें कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? नई बीवी होनी चाहिए हर बार होली खेलने। उन्होंने कहाँ बोला? तुमने बोला, उनको कह
कैसा ये दोस्त, ये पागल दोस्त, हर बार हंसन नहीं चाहिए। दफा रहो तुम सही में, तुमसे ज्यादा नहीं। चल भाई बंदर सी कल के ना यार, ये तो ऐसे भड़केगी। अब जब इसकी बहन आ जाएगी तो बहन के सामने थोड़ी ना भड़केगी। मेरी तो होली इस बार की मस्त बननी है तो बननी है। अरे वो साली है, वो बड़ी चटपटी और शैतान टाइप की है, तो कह रही थी जीजू जी इस बार आपको मैं छोड़ूंगी नहीं। अरे कहना क्या चाहते हो? चल ठीक है फिर मैं तुमसे बाद में बात, फिर मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। घंटा तेरा तो गेम बजाना पड़े। अपनी बहन से ही चिढ़ रही है। बहन से नहीं चिढ़ रही मैं तुम्हारी बातों से चिढ़ रही हूँ। तुम किस तरह की बातें कर रहे हो कि साली के साथ होली खेलोगे? अच्छा लगता है क्या साली के साथ इस तरह से होली खेलना? एक तहजीब होती है किसी तरह की। मालूम है तेरे बाप को, मत सिखा चल। ठीक है ऐसे नहीं अच्छा लगता। और क्या मैं साली से हमको होली निकलता, पहली होली खेल तो खेलने के लिए था तो खूब कहा था अरे निकी निकी अपने जीजू पे कलर डाल, जीजू पे कलर डाल। अब बड़ी हो गई है वो। और क्या मैं तुम्हारे साथ होली नहीं खेलती क्या? हर साल होली खेलती हूँ तुम्हारे साथ। वो तब 14 साल की थी, अब तो 22-23 साल की हो गई, कॉलेज पहुंच गई वो। कॉलेज के सेकंड ईयर थर्ड ईयर में यार, तुम अभी भी छोटी मान रही हो। वो एक्साइटेड है कि मैं 3 दिन के लिए आ रही हूँ, जीजू के साथ रहूंगी, होली खेलूंगी। तो तुम्हारे संग भी तो होली खेलने की कह रही थी, तुम्हें क्यों छोड़ हो रही है? मैंने कह दिया ना तुम उसके साथ होली नहीं खेलोगे, होली मेरे साथ खेलोगे, मैं तुम्हारे साथ। तुम खेलती हो? तुम किसी और के साथ खेलोगे होली तो मैं बिल्कुल नहीं लगाऊंगी तुम्हें, मैं बिल्कुल नहीं छोड़ूंगी तुम्हें, देख लेना फिर। नहीं तुम खेलती हो होली में? सुन तो खेलती नहीं हूँ क्या? कैसे खेलती हो? कितने झूठे इंसान हो तुम। नहीं होली खेलने का मतलब क्या होता है? होली खेली, कलर लगा दिया, धो जाएंगे, नहीं मेरा चेहरा खराब हो जाएगा, फिर दोबारा खराब करा, फिर दोबारा लगा। सेंसिटिव स्किन, मैं इतना तुम्हारे बेकार वाला कलर लगाता भी नहीं हूँ, तुम्हारे लिए हर्बल वाला कलर लेकर आता हूँ, होली का अच्छा सा कलर लेकर आता हूँ। ये क्या है? ना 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 मुझे मत बनाओ, ना मुझे मत बनाओ, मैं खेलूंगा साली के साथ भरपूर होली। उसको मैंने बोला भी है, वो कह रही थी कि हम तो जीजू जी आप कहोगे तो वो स्पोर्ट्स वाले स्टेडियम है ना, वहां पे होली होती है स्विमिंग पूल वाले, अगर हम लोग चलेंगे, डिग्गी चलेंगे, अगर दीदी चलेगी तो ठीक है, ये तो हम एंजॉय करके आएंगे वहां पे। बोला दीदी चलेगी तो ठीक है। मैंने उसको ये भी बोल दिया तू भांग वाली होली खेलेगी, भांग पिएगी? तो कह रहे हाँ जीजू आप ले आ रहे थे, आपके पीछे पीछे चला रहे हो। चल तू हमारी कमेटी से बाहर है, तू हमारी कमेटी से बाहर, तू भांग पिएगी होली वाले दिन? बता पिएगी? पी लूंगी मैं तुम्हारे साथ, होली भी खेलूंगी ठीक है, तुमने क्यों हाथ नहीं लगाओ? हाथ नहीं लगाऊंगे ठीक है, तो उससे होली खेलने दूंगा, उसे तो नहीं मना करोगी ना? उसके साथ होली नहीं खेलूंगी ठीक है, वो मेरी छोटी बहन है, मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आएगा, तुम जी जाओगे होली खेलो। हमारे यहाँ ऐसा नहीं होता, हमारे यहाँ ऐसा ही होता है, हमारे यहाँ सब बड़े मतलब जिद्दार तरीके से हर होली खेलते हैं, हमारे वो सब नहीं होता। होली सब खेलते हैं, होली बहन भाई आपस में खेलते हैं यार, सब एक दूसरे के लोग। कुछ डिफरेंट तरीके की होली होती, मैंने बहुत मैं वैसे ही नहीं खेलता, मैं वैसे ही नहीं खेलता ठीक है, तुझे मैं भी मालूम है। पर ये बात तो है भाई, होली का जो असली मजा है वो आता ही साली के साथ है, बीवी के साथ इतना नहीं आता। निक्की तो एक दिन बाद आएगी ना, तो मैं एक दिन पहले तुम्हारे साथ इतनी होली खेलूंगी तुम्हारा मन ही भर जाएगा, तुम दूसरे दिन होली नहीं खेलोगे, तुम कहोगे मैं कैसे खेलेगी, कैसे खेलेगी बढ़िया, अभी मजा आएगा ना भिड़ो, कैसे खेलेगी बता, ऐसा का मन भर जाएगा। मेरा बीवी वाली होली तुम्हें पता नहीं है, कैसे खेलेगी, कैसे खेलेगी मेरा मन भर जाएगा बता। नहीं तो ऐसे गालों से कलर लगाएगी। लहू मुलक गया, लहू मुलक गई वे यार, ये वाला दादा और ऐसी होली, लहू मुलक गया, सही है ना, ये वाली होली खेलनी है, मजा आएगा। चल ठीक है खेल लियो, पर मैं अगले दिन अगर निक्की मेरे साथ खेली, मैं उसके कलर नहीं लाऊंगा, पर निक्की को नहीं रोकोगी तुम? निक्की को मैं समझा दूंगी, वो मेरी बात मान जाती है। तो वो आई होली खेलनी रही है, मेरे साथ होली खेलेगी ना? अरे तो हम दूसरे कलर लगा देंगे एक दूसरे को, पानी वाला कलर फेंक फेंक के डाल देंगे, गुलाल ऐसे फैल देंगे। ये सब ठीक है, इज्जतदार वाली होली खेलनी चाहिए। तो मैं कौन सा उसको बिल्कुल ऐसे चपक चपक के कलर लगाता हूँ यार, तो तुम्हें ऐसे करके रही हो। देखी है यार बहुत लोग ऐसे होली खेलते हैं जैसे कि जिंदगी में होली नहीं खेली, जब पागलों की तरह होली खेलते सही बता रही, मुझे बहुत यार हर साल वो ही बीवी और उसके साथ वैसे ही होली खेलो, क्या मजा। बात तो सही है, हम कोऑपरेट कर रहे हैं ना,
हम भी तो कोऑपरेट कर रहे हैं ना, हम भी तुम्हारे साथ हर साल होली खेल रहे हैं ना। अच्छा, तुम तो होली खेलना ही नहीं चाहती, तुम तो होली खेलना ही नहीं चाहती हो, तुम तो बचना चाहती हो साफ सफाई की वजह से, तुम तो बचना चाहती हो साफ सफाई की वजह से। सही तो है, होली खेलने के लिए खेलेंगे इस बार ना, पर फिर भी असली मजा जो है वो साली के साथ आता भैया। मैं तो साली के साथ होली खेलूंगा तो खेलूंगा, तुम्हारा लहू मुलक गया जो मुलक गया वो कर लेना एक दिन पहले चाहे बाद में, पर फिर भी साली के संग होली खेलूंगा भैया, मैं नहीं मानूंगा मैं। और उसके संग जो होली वाले दिन होली खेलना चाहते सही सलामत तरीके से, नहीं तो क्या कर लेगी तू कुछ। मैं भी तेरे पापा को बोल दूंगा, एक दिन पहले पापा तुम्हारे बोल देंगे कि बेटा वो बेटा साली तो आ रही है होली खेलने के लिए, तुम क्यों मना कर रहे हो, तुम तो बड़ी चढ़ेली हो नंबर वन की, हट। मैं चढ़ेली नहीं हूँ, एक इज्जत बात होती है, ठीक है, ढंग से कायदे से तरीके से होती है कोई चीज। कुछ भी तुम जो चिढ़ रही हो ना, मैं बताऊ उस चिड़न का रीजन क्या है, खुद खेलना नहीं चाहती, दूसरा कोई खेलना चाहे तो करना नहीं चाहती, यानी बिल्ली खा नहीं पाए तो लुढ़काई जाए। भाई साहब ये किस लाइन में आ गए आप, लहू मो लग गया। मेरे पीछे तो कहीं नहीं भागती, ये बता ना आज तक तो तुमने कभी नहीं कहा कि हम एक दिन पहले होली खेलेंगे। मैं कहता हूँ कि होली तीन तीन दिन की होती है, तीन तीन तुम कहते मुझे सफाई करनी पड़ती है, घर गंदा होता है, और आज तुम अब की इस साल तुम ये कह रही हो हम मियाँ बीवी वाली एक दिन पहले होली खेलेंगे। गुड क्वेश्चन है, एक दिन पहले होली खेलेंगे, वाह। आज तक तो बोला नहीं, तुम्हारे लिए था ऑफर, ऑफर कैंसिल। कोई बात नहीं, हम एक दिन पहले वाली होली निक्की के साथ खेल सकते हैं, साली के साथ। लहू में लग गया, हम दूर दूर से करेंगे लहू में लग गया, फिर उधर से गुलाल फेंकेगी जीजा जी लहू में लग गया, लगेगा चल चल जा। सौ की एक बात होली, सौ की एक बात बता रहा हूँ, होली का मजा साली के साथ है, बीवी के साथ नहीं। नो, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, कह दो कि ये झूठ है। सुन ले, अब तू चाहे कछू भी कर ले, अब तू चाहे तू ब्यूटी पार्लर जाके आए होली खेलने के लिए, चाहे लहंगा चुनरी पहने के आए होली खेलने के लिए, पर जो मजा साली के साथ है सो है वो भैया नहीं है। अब तू होली कि नहीं मैं पति के साथ होली खेलूंगी, पति को रिझाऊंगी, तो उससे पहले मैं ब्यूटी पार्लर जाऊंगी, सज धज के आऊंगी, तो ऐसा का चुना है। निक्की हर साल तो आ नहीं जाएगी, पर मेरे साथ हर साल वाली होली, मैं कभी होली नहीं खेलूंगी। तो कोई बात नहीं, हर साल की तरह जैसे मैं अपने अपने दोस्तों के साथ जाता हूँ तो जो उनकी बीवियां मुझे कलर लगाती ये फंस गया। बंदे के पास ना हर चीज का जवाब है और उगल देता बात में अपनी चलते। साले का खोपड़ी तोड़, खोपड़ी तोड़ साले का। चल तुम अपने, अभी तुम जिस दोस्त से बात कर रहे थे, यानी तुम हर दोस्त के साथ दोस्त और उनकी बीवी से कल ही होते हैं, तो लगा देती है उन्हें मजे आते हैं, मैं चटपटी बातें करता हूँ तो कहती है देवर जी आ गए, देवर जी आओ। देवर जी कितने बदतमीज है मैं जानती हूँ ना, कहीं नहीं जाओगे, घर से बाहर नहीं निकल, ताला लगा दूंगे घर में, जाना तुम कैसे जाओगे। मैं जाऊंगा, दोस्त की बीवी है मेरे को गोद में बैठा बैठा के गुलाल लगाती है। पार्टी बदल लिया साला। उनकी गोद टूट जाएगी, मैं इतना तो बड़ा हूँ कहीं नहीं लगाता, प्रैंक कर रहा हूँ सब चीजों का। अरे चल, अरे निक्की के संग मैंने निक्की गुलाल लगा ली थी, मैं निक्की को लौट के गुलाल भी नहीं लगाता, चाहे छोटी सी है ऐसे कर देता हूँ बस, ज्यादा से ज्यादा ऐसे घबरा रही है कि होली में तुम्हारी बहन को बिल्कुल बिल्कुल पानी के रंग में फेंक दूंगा, ये कर दूंगा वो कर दूंगा। पर अब जो तूने कहा है कि लहू मुँह लग गया वो होली खेलने वाली, तू एक दिन पहले वो तेरे को करनी पड़ेगी। मेरी फ्रेंड की यहाँ होली का ना एक सेलिब्रेशन है, मुझे वहां जाना है। वो लहू में लग गया वाली होली है, वो तो खुलनी है मेरे संग। होली सेलिब्रेशन में मैं जाऊंगी, मेरे फ्रेंड के यहाँ की पार्टी है, तो खेलने 8 तारीख की होली खेलने वाली। हाँ 7 तारीख को तू मेरे साथ, 7 को या 9 को लहू में लग गया वाली होली खेलियो, नहीं तो बता रहा हूँ। ये क्या कौन सा ऑफर दे दिया मैंने इस बंदे को, या पत गई मैं तो। ठीक है, खेलनी है, क्या है, एग्रीमेंट साइन किया मैंने, एग्रीमेंट साइन किया है। हाँ हाँ ठीक है।
हम आई ना लाइन पे। चलिए फ्रेंड्स बाय बाय। देखा है आपने, साली के साथ अगर होली खेलने के लिए हुआ तो बीवी को पहले से डर लग जाता है, हाय रब्बा अब का होगा। पता नहीं क्यों तो बराबर लगता है आगे को, आगे पीछे देख कहीं तो पड़ा ना जाए मेरे। क्यों क्यों मुझ में तुम समाए जा रही हो, क्यों है दोस्त दो शरीर एक आत्मा दो शरीर क्यों बनना चाह रही हो, क्यों बनना चाह रही हो? बोलने के लिए जिंदा छोड़ोगे कि नहीं मुझे? चलिए फ्रेंड्स बाय बाय। वीडियो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना। ठीक है फ्रेंड्स बाय बाय, मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट प्रैंक में।